गाइस जैसे कि आपका स्वागत है। मैं आपकी लिए फिर से एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ टिलेपर्स एंड ब्लॉग्स में। तो गाइस आप देख सकते हो आज मैं आपको सीज़न का मिक्स सीड बता रहा हूँ विंटर का। तो गाइस आप फॉलो करना सही से। तो आपको चलिए दिखाते हैं। जैसे कि गाइस जैसे कि आ चुके हैं, देखिए गाइस ये कंगनी है, ये कंगनी आपको दिख रही है, ये बारीक कंगनी है। तो बारीक कंगनी ज़्यादा सही रहती है क्योंकि ज़्यादा गर्म नहीं होती। अभी मौसम अच्छा होगा तो हम लेके आएंगे मोटी कंगनी भी, फिर उसमें ऐड करेंगे, लेकिन अभी सिर्फ इतना ही। तो गाइस जैसे कि देखते हो ये कंगनी है, मैंने आपको दिखा दी है। अब ये दिखाता हूँ मैं आपको सनफ्लावर एंड कुसुम। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये सनफ्लावर एंड कुसुम आ गया। तो कुसुम गाइस उनके लिए सही है जिनके लिए लब्बर से कुसुम हम देंगे नहीं, हम सिर्फ सनफ्लावर डालेंगे, वो भी छोटे वाले, बड़े वाले नहीं गाइस, वो खा नहीं पाएंगे। तो देख सकते हो आप छोटे सनफ्लावर है, ये मिक्स है, लेकिन हम इनको सिर्फ सनफ्लावर देंगे। तो ये गाइस आ चुका है सबसे अच्छा बाजरा विंटर्स के लिए। तो गाइस ज़्यादा क्वान्टिटी में नहीं रखेंगे, ये सिर्फ इतनी रखेगी कि बस इनके पेट में जाए, क्योंकि इसमें फेट होता है। तो गाइस चलिए इसको मिक्स करते हैं। इन तीनों चीज़ों को आपको सही से दिखा दूँ मैं। तो गाइस ये देख सकते हो आप, ये आप देख सकते हो ये तीनों चीज़ें आ चुकी है। सिर्फ हम इसमें अभी तीनों चीज़ें ऐड करेंगे, आपको समय के साथ हम बता देंगे सही से कि कौन से मौसम में कौन सा चलेगा। तो गाइस ये नवंबर तक चलेगा ये मिक्सड ऐसे ही, कि दिसंबर से हम चेंज करेंगे, उसका आपको लेटेस्ट अपडेट ला के दिखाएंगे। गाइस जैसे कि आप देखते हो ये कंगनी है, तो गाइस इस कंगनी को हम ऐड करेंगे बाजरे में, ठीक है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा कंगनी और बाजरा मिल चुका है साथ में। तो गाइस ये ऐसा आपको मिनिमम मैं आपको क्वांटिटी बता देता हूँ। तो इसे आधे मिलाना है, वो कंगनी आधी, आधा किलो आप कंगनी ले रहे हो तो आधा किलो बाजरा, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब गाइस हम इसको सनफ्लावर्स, इसमें से सनफ्लावर्स निकाल के ये इसमें ऐड करने वाले हैं। तो गाइस आप देखते रहे, वॉच करते रहिएगा। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो ये एक मिनट, तो ये ब्लर हो रहा है, हाँ अब सही है। तो गाइज़ आप जैसे कि देख सकते हो मैंने इनमें सनफ्लावर डाल दिए, मेरे पे कमी थे तो यहाँ मैंने कमी डाल दी है। तो आप जैसे कि देख सकते हो सनफ्लावर डाल चुके हैं। तो गाइज़ अगली बार आपको देखिए ये मिक्स सीड है आपका नवंबर तक का, तो बेस्ट मिक्स सीड है गाइज़, इससे ज़्यादा कुछ मत करना। तो गाइज़ मैं आपको दिखाता हूँ हाथ में लेके कैसे दिख रहा है ये। अब जैसे कि देख सकते हो गाइज़ कितना प्यारा सीड मिक्स लग रहा है, बट इसके लिए हेल्दी भी है और बढ़िया भी है। तो गाइस इसमें कोई ईवॉन या कोई ऑल टाइप की मेडिसिन यूज़ नहीं करिए, इसी वजह से नहीं करिए गाइस, मेडिसिन बेकार होती है। आप जो नेचुरल चीज़ से दे सकते हो वर्ड्स को, और वो कहीं से नहीं दे पाओगे। तो गाइस इसी बात पर लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो गाइस, इसी बात पर लाइक नीचे दिए लाल बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब करो गाइस, और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, इससे हर वीडियो का लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। तो गाइस आप देख सकते हो। तो गाइस आज अभी मैं आपको दिखाऊंगा बर्ड्स को डाल के, बर्ड्स कितने शौक से खाते हैं गाइस, आप देखिए। गाइस जैसे कि आप देख सकते हो हमारे 2 बजे तो अभी खाना लेटेस्ट अभी रखा है, तो कितने शौक से खा रहे हैं ये दाना, देख सकता हो गाइस। और बजे मस्तियाँ करने में बिजी है। तो गाइस आप जैसे कि देखो, ये देखो हमारे ये बजे दोबारा खाने में चले गया, डर गया था। ये देखिए गाइस ये और बजिस है, ये हमारे बजिस को देखें आप, ये कोई खुजाने में लगा है, कोई मछली ले रहा है। तो गाइस ये देख सकते हो आप, ये देखो ये नीचे आ गए हैं, कितने प्यारे लगते हैं गाइस। आप देख सकते हो ये बजिस खाना खाते हैं, कटर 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 आवाज़ आती है। तो दोस्तों प्लीज़ यार सब इसी बात पे भाई को चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, ताकि भाई को आगे बढ़े और तुम्हें लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देता रहे, खुश रहे और तुम भी खुश रहो यार, तुम्हारी खुशी में हमारी खुशी है गाइस। जैसे कि आप देख सकते हो कितने मज़े कर रहे हैं बजिस, यहाँ खाना खाने में भी अच्छे, और यहाँ देख सकते हो आप दोस्तों, देख रहे हो मटके लगी हुई है। तो गाइस अभी ये पट्ठे लाया था मैं, तो ये अब ब्रीडिंग करेंगे फर्स्ट ब्रीड है गाइस, तो इनकी ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी बहुत जल्द दिखाएगी आपको। देखिए ये देखिए, देख सकते हो आप, देखिए सब आ गए, एक एक करके सब आए, क्योंकि ये एक तरीके से निकलती बंदो, समझ लो कि एक को कुछ करते हुए देखते हो, दूसरा भी वहीं पे जाके कोशिश करता है दूसरी चीज़ करने की। तो गाइस इसी चीज़ से मैं रखता हूँ। तो गाइस मिलेगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय। तो गाइस भाई को सब्सक्राइब कर देना यहाँ से गाइस, बाय बाय, सी यू।